दोस्तों अगर आप भी दवाई खा कर थक गए हैं और कफ खांसी जकड़न ठीक नहीं हो रहा है ना, तो इस अदरक कैंडी को बना लेना। सच बता रही हूँ, ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और बहुत जल्दी फ़ायदे करता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम अदरक को छील के धो लिया है एक बार, और इसे जार में डालकर अच्छे से पीस लिया है। तो आप वीडियो में देख सकते हैं, बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है। अब गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें पिसा हुआ अदरक डालकर 2 से 3 मिनट के लिए भून लेंगे। और 2 से 3 मिनट बाद आप देखेंगे कि अदरक का पानी सूख गया है। इसमें 250 ग्राम गुड़ डालेंगे, क्योंकि हमने 250 ग्राम अदरक लिया था। दोनों की क्वांटिटी हमें इक्वल लेनी है। अब अच्छे से गाढ़ा होने तक पकाएंगे पोषण को। यहाँ पे देखिए पोषण इकट्ठा होने लगा। इसे निकाल कर हल्का ठंडा करेंगे और छोटी छोटी गोली बनाएंगे और इसे शुगर पाउडर से कोट कर लेंगे। तो इस तरीके से आपका अदरक कैंडी बनके तैयार हो जाएगा, जो कि सर्दी खांसी में बहुत ही फायदेमंद है। तो इसे जरूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब माय चैनल।